लड़ो लड़ो, जितना लड़ना होगा ना लड़ जाओ, भिड़ जाओ भिड़ जाओ, लड़ो। क्या हुआ? लड़ाई खत्म? चलो कोई बात नहीं, युद्ध इन लोगों का हो गया खत्म, है ना मिठू? चलो युद्ध खत्म हो गया, अब लो खाओ, सेब खाओ। खाओ खाओ, लड़ाई हो गया ना खत्म तुम लोग का। दो इसका स्टिकर निकाल दे, रुको रुको, निकालने दो ना, निकालें दो, निकाल दें। काट रहा है, छूने नहीं दे रहा है, देख इसको मिल गया ना सेब, ये छूने नहीं देगा। दो स्टिकर निकाल देंगे मिट्ठू, दो। नहीं निकालने दे रहा, कोई बात नहीं, खाओ। इन लोग को भी खाने देना ना, तुम भी खाना ना, मत डरना ना उससे ना, जाओ। फाइनली खाना स्टार्ट हो गया इसका। कहाँ से खाने का शुरू करें, देखिए शुरू भी कर लिया। उसको भी खाने देना ना मिट्टू, उसको नहीं देना है। इधर से सही आ रहा है, आ जाओ तुम भी, आओ। खाओ खाओ खाओ, आ जाओ तुम भी, आओ। जाओ तुम भी खाओ, देखो खाओ, सिर्फ खाओ, खाओ तुम भी खाओ। इसको भी खाने दो मिठू, अमरूद खाओ मिठू, मिठू जाओ तुम भी खाओ। मिठू बहुत लड़ाक है। क्या कर रहा है, इन लोगों को भी खाने दो। स्टिकर तो निकालने नहीं दिया, देखिए काट रहा है। गुस्सा करेगा।
तू गुस्सा करता है मिट्टू? क्यों गुस्सा करता है? देखिए गुस्सा मत करना ना। लो मिट्टू लो, तुम खाओ। खाओ, दोनों लोग खाओ तुम लोग। इसको मत देना ना, ये गुस्सा करता है। ऐसे सो जाओ। इधर आओ, इधर इधर आओ। देखो यहाँ गंदा किए हो। चलो इधर आओ, इधर आओ। आओ, आ जाओ इधर, आ जाओ, आ जाओ मिट्टू। सोने लगा। इधर आओ, आ जाओ। इधर आओ, इधर आओ। आज तुम भी आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मिठू। चलो ऐसे देखो, ऐसे झूला झूलना ना मिठू। ये देखो मिठू झूला झूल रहा है। मिठू ऐसे झूला झूलना ना। ये देखो मिट्टू को झूला झूल रहा है। मिट्टू मिट्टू ऐसे झूला झूलते रहना मिट्टू। आ जाओ इधर, लो।
निकाल लिया। इतना सब निकाल निकाल के फेंका है। गुड मॉर्निंग, राधे राधे बोलो। आ जाओ मिठू, आ जाओ। बोलो गुड मॉर्निंग, राधे राधे बोलो, राधे राधे बोलो। मिठू मिठू बोल दो मिठू। बोलो बोलो गुड मॉर्निंग, राधे राधे। हाँ अच्छा दीदी बोलो, दीदी दीदी। पैकेट में इसका दूध देना। लो लो मिठू। किसको डांट रहे हो मिठू? तुम चिल्लाई लो। चलो गुस्सा कर रहे हो मिट्टू? बैठो यहाँ पे। अरे अरे रुको, ऐसे करेंगे मिठू, आजा। दीदी बोलो, दीदी। हाँ गुस्सा भी कर रहा है ये। बोलो दीदी दीदी दीदी। अरे अरे गुस्सा नहीं करते मिठू। बोलो दीदी। हाँ दीदी बोलो, ऐसे बोलो। मिठू इधर देखो, ऐसे बोलो दीदी। बोलो मिठू मिठू दीदी। ओए क्यों मिठू, क्यों कर रहा है? क्या कर रहे हो मिठा? बोलो दीदी। ए मिठू, क्या कर रहे हो मिठू? अच्छा मिठू बोलो, मिठू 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 बोलो। ऐसे बोलो, बोलो मिठू। और ये कैसे डांट रहा है बे। बोलो खिलाओ, ऐसे बोलो, बोलो मिठू। खिलाओ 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 मिठू। खिलाओ। तुम बोलना क्या चाह रहे हो मिठू? बोलो मिठू, मिठू बोल दो, मिठू। दीदी बोलो, दीदी। कैसे करता है? दीदी मेरे को डांट रहा है ये। कैसे करता है? फिर से बोलो, अच्छा मिठू बोलो, फिर से बोलो, सुना। बोलो मिठू। कैसे बोलते हो मिठू? बोलो मिठू। मिठू मिठू बोल तो सुनाओ। मुंह में क्या लगाए हो मिठू?
डांट रहा है मेरे को। अब उसको डांटने जा रहा है, देखिए उड़ा दिया उसको। हीरा मेरा बेटा, हीरा मेरा बेटी। तुम भी हल्ला करो। बोलो मीठू, मीठू, मिठू, मेरा मिठू, मेरा मिठू। कुछ बोलना नहीं है मिठू, मिठू कुछ बोलना नहीं है। बोलो, बोल दो, बोलो दीदी। तुम किसको डांट रहे हो मिठू? किसको डांट रहे हो? दीदी बोलो, दीदी बोलो, बोलो दीदी, दीदी। देखो लग जा रहे उड़ के। मिठू कहाँ जा रहे हो? बाहर निकलना है तुम लोग को। मिठू चलो बाहर निकालते तुम लोग को। अभी ए मिठू, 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 तू मिठू है, तू मिठू है। बोल रहा हूँ, मिठू है तू, मिठू। ये देखिए भाई, इसका नाटक देखिए। ये ना यहाँ पे खिड़की पे बैठ लेता है और मेरे को चिल्लाता रहता है। दीदी तो बोलने आता नहीं है इसको, है ना मिठू? और क्यों बुलाता है पता है? बस ऐसे कराने के लिए। कैसे? ऐसे सर ऊपर करो, सर ऊपर करो। मिठू, ये मिठू, ये मिठू। क्या हुआ? ऐसे करना है मिठू को, इसीलिए बुला रहा था मिठू। इसका मुंह पकड़ के मैं ऐसे ऐसे कर देती हूँ तो भी ये चुप रहता है, क्योंकि इसको अच्छा लगता है ना मिठू। हाय मेरा मिठू। दीदी बोलो, ये बोलो। रुक जाओ बेटू। इस पे देंगे ना। यही पे मिठू का गला है, यही पे मिठू का गला है। देखिए कैसे मुंह खोल रहा है, यही पे मिठू का गला है। क्या हुआ? रुको, लो अपना अपना खाना। ऐसे लडुआ भी लो, अच्छा लगता है। लडुआ भी लो। आप लोग के पास भी, कुत्ता बुलाता है। आप लोग के पास भी किसी के पास होगा पैरोट ना, तो उन लोग को इसी तरह से हलाया कीजिए। इन लोग को बहुत अच्छा लगता है ना मिठू? लेकिन बहुत सारे ऐसे पैरोट्स होते हैं जो छूने नहीं देते हैं, है ना मिठू? मेरा पैरोट एक जैसा नहीं है जो छूने नहीं देते, है ना मिठू? ये मिठू, ये मिठू। चलो हो गया, बस करो बस करो। मुंह बड़का ऊपर कर रहा है मिठू। हो गया तुम्हारा। चलते हैं। रोता है, हमेशा रोता रहता है। क्या हो गया मिठू? लो मिठू, उसको देखिए, उसको देखिए। इन लोग के डर से ना वो नीचे उतर रहा है। हमेशा देखेंगे इसको, ये नीचे ही रहता है। देखिए मैं ऊपर बैठाई थी उसे और नीचे उतर गया। डरता है इन लोग से। ये भी तो अपना सर फुला रहा है डरवाने के लिए, है ना मिठू? तुम डरवाते हो मिठू को? इसको डरवाते हो? मत डरवाया करो ना। जाओ तुम भी जाओ, जाओ उधर।
मिठू यहाँ रखा हुआ है, इसको नहीं खाते, बन रहा है। मिठू ये ज्यादा इन लोग को ज्यादा दे दो तो इन लोग खाते हैं। हमेशा रोता क्यों रहता है मिठू? मत रोया करो मिठू। देखो हाँ, लो। क्या हुआ? लो मिठू, लो, कोई नहीं खाएंगे। बदमाशी नहीं, काटता भी है ये। इसको खाना है। क्या हुआ? क्यों रो रहा है मिठू? कौन मारा है मिठू को? मिठू को कौन मारा है? मिठू को कौन डांटा है? ए करने के बोला था इसको, बताने तो कुछ आता नहीं। देखिए कैसे कर रहा है। क्या खाओ, इसमें खाओ। डरते हैं लोग। काटने भी आता है इसको और रोने भी आता है इसको। मुंह बंद करो, मुंह बंद करो, मुंह बंद करो, मुंह बंद करो। हाँ मुंह बंद करो, ऐसे मुंह बंद कर दो, ऐसे ऐसे मुंह बंद करो। मिठू, मुंह बंद करो। आ जाओ मिठू। ये देखिए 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 इसको कर, आ जाओ मिठू। ये सहलाने के लिए बोल रहा है। मम्मी ऐसे करें, तुमको ऐसे करें। मम्मी अच्छा मम्मी, ये गुस्सा कर रहा इसको है, ऐसे करवाना होता है, गुस्सा कर रहा है, गुस्सा कर रहा है, गुस्सा कर रहा है। ये देखिए हाथ के पास आ जाता है। देखिए देखिए क्या कैसे मिठू? गुस्सा कर रहा है। मम्मी इसका इशारा बोलो मिठू। करना होता है मिठू। ओए मिठू, मेरा सुगु क्यों रो रहा है? मेरा मिठू को क्यों रो रहा है? आ जाओ, मिठू रे मत रोया करो मिठू। आ जाओ। आ क्या जाओ कर रहा है मिठू। मिठू? ये देखिए, हाथ के पास अपना सर कर दिया। क्या कर रहा है ये अकेले? देखिए देखिए देखिए, सहलाने हमेशा के लिए बोल अकेले रहा है। ऐसे रहता करें है। मिठू, ऐसे इन करें। लोग के ग्रुप में नहीं रहता कभी भी। अच्छा, ऐसे करें मिठू को। किसको डांट रहे हैं वो? मिठू किसको डांट रहा है? मिठू को ऐसे करें। देख रहे हैं ये सहलवानी तो के हमेशा लिए रोता रहता है। जमीन पे, जमीन पे ये अपना हमेशा सर चुप रख दिया। रहता है। क्या ये करें रोता बता, रहता क्या है। करें, क्या करें? हाँ, क्या करें मिठू? मिठू, मिठू, क्या करें? आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ मिठू। नहीं आ रहा है क्योंकि इसको भी प्यार चाहिए, ये छूने ही दुलार नहीं रहा है चाहिए, है अपने ना आप को। मिठू? देखिए का ऐसे करें मिठू को, मिट्टू को छुए, मिट्टू को ऐसे करें सहलाएं। मिठू को, ऐसे करें। अपना सर नीचे क्यों ये कर मिट्टू दिया? मेरा ऐसे करो, मस्त है, एकदम प्यारा है ना मिट्टू? ऐसे करें। क्या करें बताओ? आ जाओ, आओ, आ जाओ, आ जाओ। आना है, नहीं आना है? आ जाओ मिट्टू, आ जाओ, आ जाओ। देखो भाई लोग चिल्ला रहे हैं, तुमको बुला रहे हैं मिट्टू। मिट्टू, मिट्टू, आ जाओ, आ जाओ। देखिएगा ना अभी कैसे करेगा। इसको तो ऐसे करवाना है, इसको ऐसे कराना है, इसको ऐसे कराना है।
क्या है मिठू? मिठू क्या है? मिठू मिठू क्या है मिठू? आ जाओ, आ जा मिठू, आ जा मिठू। मिठू बोलो, मिठू बोलो, मिठू। ओए मिठू, मिठू में जुआ हो गया है क्या? मिठू में जुआ हो गया है? क्या हुआ? देखो बकरी बुला रही तुमको। मिठू में जुआ हो गया है। देखे मिठू, देखे देखे मिठू, ऐसे करो, ऐसे करो मिठू। ओए मिठू, तुम्हारे में जुआ हो गया है मिठू। मिठू, तुम्हारे में जुआ हो गया है क्या मिठू? जुआ हो गया है मिठू में। अले मले मिठू, अले मले मिठू, मिठू में जुआ हो गया है। आ जाओ, आ जाओ मिठू, आ जाओ, आ जाओ मिठू, आ जाओ। आ जाओ। ऐसे कर, ऐसे। रहने दो। पागल का, इसका झोटा का घुमा रही हो। इसको अच्छा लगता है ना मिठू? मिठू अच्छा लगता है ना मिठू? मिठू अच्छा लगता है। मिठू को भूख लगा है बहुत ज्यादा। मिट्टी, मिट्टू बोलो, बोलो मिट्टू। इसको ऐसे करो, ऐसे। हाँ, मेरा जांग दिख रहा है। चलो मिट्टू बोल। अरे हगू करेगा, हगू करेगा। अब